تس مز حاضر تو تفصیلات زان بروچن خاص خاص خبرن پہ ٹھاک نظر افغانستان کن حالاتن پہ نئی دلی مزار پارٹی میٹنگ بھارتی شہرین ہز وطن واپسی باپت کوشش جاری موجود حالات و ابتر ایس جی شنکر مرکزی سرکار طرف وادی ہندن لکن ست نا انصافی اعتماد بحال کرنے باپت پالیسی مز تبدیلی ضروری شیخ مصطفیٰ کمان سینٹرل یونیورسٹی کیو بی ٹیک طالب علموں طرف پریس کالونی مز احتجاج یو جی سی گائیڈ لائنز فالو نہ کرنک یونیورسٹی حکامن پہ الزام انٹرنل اسسمنٹ بنیوز پہ پروموشن دینے کی مانگ کشمیر پی ایچ ای جوائنٹ ایمپلائز ایسوسی ایشن طرف سری نگرس مز احتجاج پتمو کیا وریو پہ تنخواہ نش محروم مستقلی تو تنخواہ واگزار کرنے کی مانگ دیوان باغ بارہمولہ مز بہو وریو پہ سکول عمارت نامکمل لچھ واد روپیہ خرچن باوجود محکمہ آر این بی ناکام ایل جی انتظامیہ مداخلت چپی تو پیش خبرن ہز تفصیل افغانستان مز موجود صورت حالس حوالہ سپز آز نئی دلی مز آل پارٹی میٹنگ منعقد یا دوران وزیر خارجہ اجے شنکر سند طرف افغانستان مز موجود صورت حالس حوالہ زانکاری فراہمائی کرن یل زن مختلف جماعتن ہندو لیڈرن سیت تبادلہ خیال سپود میٹنگ دوران آو حزب اختلاف طرف حکومت ون افغانستان سیت تعلق تھون والن ہندو تو سکھ مہاجرن گھس بھارت مز شہریت یین دن تو ملکی سلامتی سیت گھس نہ سمجھوت یون کر یل زن افغانستان سیت حکومت کیا رویہ تمچ زانکاری گھس حزب اختلاف سیت شہرین کر میٹنگ من زانکاری دیوان ون وزیر خارجہ جے شنکرن افغانستان من حالات سٹھا خراب تو افغانستان مز فسط بھارتی شہرین ہز محفوظ وطن واپسی ہز کوشش جاری تمو ون مزید دوہس مز امریکہ سیت کرنا آمت وعدہ آؤن طالبان طرف نبھاؤن تو یہ وجہ سے جو افغانستان مز سپد حالات سٹھا جلد خطا خراب Three and a half hours, 37 leaders of 31 parties were there. Almost everybody spoke, and there was I had done Praladji and I had done some introductory remarks. Foreign secretary gave a detailed presentation after that. Then there were clarifications and comments on the presentation and on the views of parties on the situation in Afghanistan. I responded to everybody's comments individually, and the message which we all want to give you, all of us political parties including the government, is that on this matter we all have a very similar view. We have a strong national position on Afghanistan. The friendship with the Afghan people is something which matters to all of us. So we approach this situation very much in a spirit of I would say national unity. So there were concerns. Most of the questions and issues were about evacuation. I shared with them that we have under Operation Devi Shakti done 6 flights. The more latest flights was this morning, which took off at 3 o'clock. We have brought back most of the Indians, but not all of them. There are still a few out there. Some of them could not make it for the flight yesterday, but definitely we will try and bring out everybody. We have also brought out some Afghan citizens who wanted to come to India at this point of time. We have tried to address many of the other issues like by instituting an e-visa policy. So the overall sense was that government is very, very strongly committed to ensuring the full evacuation as soon as possible, and also seeing that in terms of any international decisions which are made, any gatherings which are there, that our diplomacy, our role, our interests are recognized. We are in touch with many, many partners. There will be many more
meetings in the coming days. I think some of you know, last 2 days, President Putin and Chancellor Merkel spoke to Prime Minister. There will be, I think, some other calls at his level. There are many other foreign minister calls at my level. So there will be a lot of activity on the Afghanistan front. But at the moment, as I said, our focus is on evacuation, and the government is doing everything to ensure that we bring back our people. Thank you very much. नहीं, ऐसा है, आप वहाँ काबुल की स्थिति, अफगानिस्तान की स्थिति तो देख रहे हैं. अभी इस सिचुएशन में जब वहाँ सिचुएशन सेटल डाउन नहीं हुआ, अगर आपके जो पॉलिसी, आगे की पॉलिसी के सवाल जो हैं, आप इसमें आपको थोड़ा और पेशेंस रखना. नेशनल कॉन्फ्रेंस के मामून जनरल सेक्रेटरी डॉक्टर शेख मुस्तफा कमाल सिंधी तरफा मरकजी हुकूमत नुकतचीनी करान वन ज मरकजी सरकार पजे वादी हिंद लुकन सहतर सलूक अपना ताकि लुकन मजी एतमाद दोबार बहाल कर. वक्त दूर नहीं है कि मरकजी सरकार को जो है इस बारे में संजीदगी के साथ सोचना चाहिए. अखबारों में भी इस किस्म की बातें आती हैं. बड़े बड़े अफसर जो हैं वो भी कहते हैं कि आपने रवैया बदलाना है. जो जम्मू कश्मीर के लोगों के साथ आपने इस वक्त तक रवा रखा है, आपने बदलाना है और उनको शामिल हाल करना है. यहाँ तक कि इनके बुलंद बांग जो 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 दावे थे, दिल की दूरी और दिल्ली की दूरी, ये जबानी जमा खर्ची है. अपने आप को तसल्ली देना, जो कट्टरपंथी हैं, जो मुस्लिम मुखालिफ हैं, जो उसकी कमी नहीं है आज का मौजूदा मरकजी सरकार में, उनको खुश करने के लिए इस किस्म की बात. जो ये जबानी कह रहे हैं वो ज़मीन पे है नहीं, और वही ये लोगों के हलक के नीचे डालना चाहते हैं. लेकिन लोग आज समझदार हैं. इनका प्रोपेगेंडा, इनका झूठ इनके ही जो है इनके गले पड़ जाएगा. एक वक्त इन्होंने इसकी सफाई अवाम के सामने देनी है. ये जो भी ये इस वक्त कदम उठा रहे हैं, जो भी ये इस वक्त बयानबाजी कर रहे हैं, वो एक तो नुकसान यहाँ हो ही रहा है, लोगों का नुकसान हो रहा है. उससे हिंदुस्तान जो सबसे बड़ी जमहूरियत है और दूसरा बड़ा सबसे मुल्क आबादी के लिहाज से दुनिया में, वो भी नुकसान उठा रहा है. और जो हमारा कानूनी और आइनी रिश्ता था बिलखसूस दफा 370 और 35 से, उसको बहाल किया जाए, तभी जाके लोग यहाँ इत्मीनान का सांस लेंगे और अपनी जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी है पुरअमन तरीके से गुजर बसर करेंगे. जम्मू कश्मीर एक हल तलब मसला है दोनों ममालिक के दरमियान, और उसकी शाहिद अक़वाम मुत्तहिदा की जो है अक़वाम मुत्तहिदा है, और कई मीटिंगें जिन्होंने आपस में की हैं. इसको तूल देने से हमें तो नुकसान, हमारा खून बह ही रहा है, हम नुकसान उठा रहे हैं, लेकिन इससे हमारी मरकजी सरकार जो है उसको भी समझना चाहिए. ये रास्ता झूठ का किसी को फ़ायदा नहीं देगा. हकीकत पसंद इसी काम ले लीजिए, और ये मसला सुलझाने के लिए संजीदगी के साथ ऐसे कदम उठाने चाहिए जिससे ये लगे कि आप ये मसले का हल. यपूर्वन अवामी नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर मुजफ्फर अहमद शाहन कंगन गांधरबल प्रेस कॉन्फ्रेंस करान ज भारतीय जनता पार्टी तरफ मुल्क वादी हिंद लूकन मुतल गलत असरात पद कर तमो वो मजीद पांच अगस्त जसास कुनवु के फैसल पत पाकिस्तान सलाब चीन सद बात करें जरूरी. आप जिस तरीके से यहाँ पे अपने ही फ्लैग की, हमारे ही फ्लैग की बेहरमती करवाते हैं, अंडर द बैरल ऑफ द गन आप डंडा चढ़वाते हैं, हालांकि यहाँ पे हिंदुस्तान का तिरंगा 1947 से लहरा रहा है. ये क्या बात कर रहे हैं कि आज से लहरा है क्या वो? ये गलत तासुर देते हैं पूरे मुल्क में, क्योंकि इनका इस वक्त अनफॉर्चुनेटली फॉरेन पॉलिसी भी फेल हो गई, लोकल गवर्नमेंट्स फेल हो गई. तो अगर उसको हम निशानदेही करते हैं कि भाई प्लीज सेट दिस मैटर राइट, प्लीज सेट द मैटर राइट विद पाकिस्तान. पहले तो 5 अगस्त 2019 से पहले आपका इशू था, यू हैड टू ओनली डील विद पाकिस्तान. आफ्टर 5th August 2019 यू हैव टू डील विद चाइना, दैट इज अ रियलिटी. तो भाई हम यहीं रह रहे हैं,
150-200 किलोमीटर दूर पे चाइना है, तो मैं बात नहीं करूंगा तो क्या करूंगा? आपने बेहरमती की है कॉन्स्टिट्यूशन की, आपने बेहरमती की है अपने फ्लैग की, आपने बेहरमती की है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के साथ, जिसकी गारंटी है फ्रॉम द बाय द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ दिस कंट्री। सो प्रोसिक्यूशन मुझको होगा कि आपको होगा? वक्त यही बताएगा कि प्रोसिक्यूशन किसको होगा। ये मैं अपने बीजेपी के दोस्तों से कहना चाहता हूं कि आप यहां घूम रहे हैं, गाम रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, मगर अंडर द बैरल ऑफ द गन, खुलेआम यू आर नॉट वेलकम हियर। सीधी बात, यू आर नॉट वेलकम हियर। यू आर वेलकम ओनली जब आपके साथ पुलिस पैरामिलिट्री फोर्स हो, तभी आपको वेलकम यहां चारों जगह किया जाता है। गवर्नमेंट सर्वेंट्स को भी मजबूरन आना पड़ता है आपके पास, अदरवाइज दे डोंट वांट यू हियर। जिस दिन इंशाल्लाह सुप्रीम कोर्ट में ये हमारी ये अर्जी सामने आ जाएगी, मैं अपने बीजेपी के अपने भाइयों से, जो भी दोस्त हमारे हैं, उनसे बड़े मुतबाना तरीके से कहूँगा, बुरा ना मानिएगा, जिस दिन वहाँ पर ये काम शुरू हो जाएगा आपके सुप्रीम कोर्ट में, आपकी दुकान यहाँ जम्मू कश्मीर स्टेट में बंद हो जाएगी। ज़िला तरक़ियाती कमिश्नर बंडपूर तरफ ज़िलस मज़ कोविड मामलन हवाले तफसीलात फराम करान वोनमुत ज़िलस मज़ कोविड केसन मज़ कमी वुछन यवन यल ज़न सेहतयाबी हंज शरह मज़ इज़ाफ़ गोमुत ताहम पज़ लुकन एसओपीज़न पेट सख्ती सान अमल करन सलाव कोविड मुखालिफ वैक्सीनेशन मुहिम मज़ ते हिस्सा नियुन। बंडपूरा में कोविड का जो प्रेजेंट सिचुएशन है, हमारे एक्टिव केसेस 50 हैं और जिसमें एक हॉस्पिटल आइसोलेशन में है, 49 होम आइसोलेशन में है। प्रॉपर मेडिकल प्रोसीजर्स के थ्रू और जो प्रोटोकॉल है उसके अकॉर्डिंगली उनको उनकी देखभाल की जा रही है। जहाँ तक रिकवरी रेट की हम बात करेंगे तो 98.2% है, रिकवरीज बेहतर है और जो हमारी पॉजिटिविटी है वो भी लगातार स्टेबल है। कहीं इस तरह का कोई ऐसा नया क्लस्टर निकल के नहीं आया है कोई एक पर्टिकुलर जगह पे जो कि कहीं पे कोई अलार्म रेज करता हो। इससे ये पता चलता है कि जो ये केसेस हैं स्पोरैडिक है। उससे एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ हमारे सामने आई है जो हमने इसको एनालिसिस किया है कि जो अभी भी नए केसेस को इरप्ट हो रहे हैं, दिन के 2 या 3 अगर कोई ऐसे केसेस हैं, ये ज़्यादातर वो हैं जो 18-44 एज ग्रुप के जो वैक्सीनेटेड नहीं हैं। वैक्सीनेशन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टूल है और जैसा कि आप सब जानते हैं कि लास्ट ईयर जब ये वैक्सीन इन प्रोग्रेस था तो हर कोई वेट कर रहा था कि कब ये वैक्सीन पूरी तरह से तैयार होके आए और हम ये वैक्सीन अवेल कर सके। अभी गवर्नमेंट की तरफ से जो वैक्सीनेशन प्रोग्राम है बहुत ही बेहतरीन तरीके से चला है अभी तक, और अभी तक आप देखेंगे कि 100% जो है हमारा 45+ का हो चुका है, बट 18-44 में अभी और पुश करने की ज़रूरत है। टोटल वैक्सीन डोजेज़ की अगर हम बात करें फर्स्ट और सेकेंड डोज मिला के, तो हमारे डिस्ट्रिक्ट में लगभग 2,07,000 डोजेज़ दी जा चुकी हैं, बट अभी भी जो हमारे 18-44 कैटेगरी के काफ़ी सारे ऐसे लोग हैं जो इस एज ग्रुप में हैं और उनको अभी फर्स्ट डोज अभी उन्होंने अवेल नहीं की है। ये वैक्सीनेशन पूरी तरह से सेफ है। नाजरीन को शुर खबर नाम छो जारी ये तिथि मुआक्ति जो अर्थी वक्त अच्छा ये चलेगा।